फ्रेंड्स, आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 52 है, 52वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ CH एंड SH। क्या आपको भी लग रहा है कि ये हमने सीख लिया है? जी हाँ, हमने डे 51 में इन दोनों साउंड को सीखा है, लेकिन आज हम फिर सीखने जा रहे हैं। क्यों? दोनों में फ़र्क है। मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ कि फ़र्क क्या है। कल जो हमने साउंड सीखा था उस साउंड में हमने CH शुरुआत में देखा था और SH को भी शुरुआत में देखा था। ये शुरुआत के लेटर्स थे, लेकिन आज जो हम सीखने वाले वो है एंडिंग CH एंड SH, अंतिम स्थान का CH और SH। देखिए यहाँ पर CH चाइल्ड, CH चैट, यहाँ जो हम पढ़ेंगे वो CH एंड में है और SH यहाँ पर स्टार्टिंग में है और यहाँ देखेंगे SH एंड में है। तो ये फ़र्क है फ्रेंड्स। तो ये CH ये दोनों यहाँ देखेंगे तो आप एंड में CH है और ये SH स्टार्ट में और यहाँ पर एंड में। तो ये डिफरेंस है कल वाले में और आज वाले में। तो देखते हैं आज के लेसन्स के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फर्स्ट साउंड हमारा है CH। CH को हम कहेंगे हिंदी में च। हिंदी में हम इसे कहेंगे CH को च। एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है लंच, लंच, लंच। सेकंड है मंच, CH मंच। थर्ड एग्जाम्पल है क्रंच, CH क्रंच। लंच, लंच, मंच, मंच, क्रंच, क्रंच। तो LUNCH लंच, मंच एंड क्रंच, क्रंच, CH क्रंच। अगला है FE फेच। एक चीज़ फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको नोटिस ध्यान देना है कि ये जो T बीच में आ रहा है यहाँ पर फेच, मैंने इसे प्रोनाउंस किया फेच। T का कोई साउंड यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि T यहाँ पर साइलेंट है। T साइलेंट, T को आपको प्रोनाउंस नहीं करना है। तो सेम यहाँ पर भी T साइलेंट होगा, यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी होगा। तो T साइलेंट है। फर्स्ट फैच। अगला है MA मैच। देखिए MA मैच, T साइलेंट। अगला है CA कैच। अगला है डिच, DI डिच, ये है कैच। अगला है सच, SU सच। और अगला है हच। यहाँ पर भी T साइलेंट होगा, H T साइलेंट। आखिरी है चर्च, CH URCH अर्च, अर्च चर्च। तो एक बार फिर देखते हैं। लंच, मंच, क्रंच, क्रंच, फेच, T साइलेंट, साउंड T का नहीं लेना है, फेच। अगला है H मैच, मैच, कैच, T साइलेंट, डिच, सच, हच एंड चर्च। अगला साउंड है SH श। हिंदी में होगा इसे बड़ा श कहेंगे, श। तो फर्स्ट साउंड है D श, डिश, DID, FI WA वॉ, SMA स्मै। यह है DID SH श, FI SH श, WA वॉ SH श। अगला है स्मैश, SMA SH स्मैश। और ये है फ्लैश, स्वी, यह है स्वी श। तो हमें देखना है इस SH के साउंड को। ये है D डिश, FI श फिश, वॉ श वॉश, स्मैश स्मैश, फ्लैश फ्लैश एंड स्वी, यह है स्वी श स्विश।
एक बार फिर देखते हैं, डिश, फिश, वॉश, स्मैश, फ्लैश एंड स्विश। एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है कैच एंड फिश। कैच एंड फिश। आई कैच फिश। आई कैच फिश। सेकेंड एग्जाम्पल है लंच एंड डिश। लंच एंड डिश। आई हैव लंच इन डिश। थर्ड एग्जाम्पल है वॉश, लंच एंड डिश। वॉश द लंच डिश। वॉश द लंच डिश। फोर्थ एग्जाम्पल है फिश, स्विश, डिश। द फिश स्विश इन अ डिश। फिफ्थ एग्जाम्पल है फेच, सच, फिश एंड डिच। फेच, सच, फिश एंड डिच। फेच सच फिश इन अ डिच। फेच सच फिश इन अ डिच। सिक्स्थ एग्जाम्पल, आखिरी एग्जाम्पल हमारा सच, डिश एंड क्रंच। लास्ट है मंच। तो सच अ डिश हैज़ अ क्रंच टू मंच। सच अ डिश हैज़ अ क्रंच टू मंच। तो फ्रेंड्स, हमने कंप्लीट किया है आज का लेसन। आज के लेसन में अलग ये था कि हमने जो कल सीखा था उसमें हमने सी एच एंड एस एच के साउंड को शुरुआत में देखा था, जैसे कि यहाँ मैंने एग्जाम्पल दिया है कल का। और आज के जो लेसन सीखे हमने, इस लेसन में हमने सी एच एंड एस एच के साउंड को एंड में देखा है, जैसा कि यहाँ मैंने मार्क किया हुआ है और यहाँ ही मैंने मार्क किया है। तो एक बार फिर देखते हैं साउंड सी एच का। लंच, मंच, क्रंच, फेच, मैच, कैच, डिच, सच, हच एंड चर्च। एक चीज़ यहाँ पर चर्च, तो चर्च है, इस चर्च में 2 बार चर्च है, सी एच है, च एंड च। यहाँ पर स्टार्ट में भी है सी एच और एंड में भी सी एच है। यह आपको दोनों के एग्जाम्पल है, एंड के भी और स्टार्ट के भी, और एग्जाम्पल हमने देखा है। तो फ्रेंड्स, आज का लेसन कंप्लीट होता है। मिलते हैं कल अगले लेसन में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच।